Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I'm your teacher, Dr. Saima Kadir, from Jorabad campus. Welcome to the course Principle of Animal Life 2. Our today's lecture is about the mosaic evolution. So let's start. Dear students, in this chapter, basically you have gone through about the what is evolution, and you have also learned about the a population. When that population is meet some assumption, in that population evolution will not occur, and that were the Hardy-Weinberg assumptions. You also have learned about those assumptions, and then if the evolution occur, then what are the mechanism behind that evolution? You have learned about the genetic drift, that is a random error based change in allele frequency. Then you also have learned about the gene flow that will also disturb the allele frequency in a population because of migration. Members jab ek population to dusri population mein enter hote hain. We also have learned about the mutation, the various theories of mutation and how this mutation disturb the allele frequency in a population and lead toward the evolution. Then we will also learn about the natural selection. Natural selection is the mechanism that select the fittest organisms. The organisms with those who have the best potential of reproduction, and if all these mechanisms run, they lead toward the formation of speciation, a formation of a new species. Then we have learned about the different type of speciation: allopatric, parapatric, and sympatric speciation. Then we also learned about the different molecular evolution and the polymorphism. Then we also have learned about the rate of evolution. There are two type of rate of evolution. One is the punctuated, that is a random change and sudden change, and then second is the gradualism, gradual change in the some trait in a population lead toward the evolution. Now question arises that evolution ho rahi hai kisi bhi species mein, to kya us species ke tamam बॉडी पार्ट्स में एवोल्यूशन सेम रेट से हो रहा है, तमाम बॉडी पार्ट्स साइमल्टेनियसली एक साथ इवॉल्व हो रहे हैं? टू आंसर दिस क्वेश्चन वी स्टार्ट आवर बेसिक टुडेज टॉपिक, दैट इज द मोज़ाइक एवोल्यूशन. विद इन अ गिवन पॉपुलेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म डिफरेंट रेट ऑफ एवोल्यूशनरी चेंजेस अकर होते हैं इन अ वेरियस बॉडी स्ट्रक्चर एंड बॉडी एंड द फंक्शन. यानी डिफरेंट differently occurs of evolutionary changes in a various body structure and function of a given population of organisms. This type of evolution is also known as the modular evolution, and is the concept. Basically it is mainly from the took from the paleontology, that the evolutionary change take place in some body parts or system without simultaneously change in the other body part. यानी कुछ में तो रेट ऑफ जो एवोल्यूशन है वो हो रहा होगा, ठीक है, और लेकिन कुछ में नहीं होता. बेसिकली इट डील विद द टाइम, ठीक है. कुछ बॉडी पार्ट्स में बहुत अर्लियर एवोल्यूशन हो जाता है, लेकिन कुछ बॉडी पार्ट्स में बहुत बाद में जाके वो एवॉल्व होती हैं. एक साथ नहीं होती हैं, एक साथ तमाम बॉडी पार्ट एवॉल्व नहीं हो रहे होते, ठीक है. अनदर डेफिनेशन ऑफ मोज़ेक एवोल्यूशन इज the evolution of character at various rate within the species. तो कहने का मतलब ये है कि different parts जो हैं वो different rate से किसी भी species के organisms में जो है वो evolve हो रहे होते हैं. Let make it more elaborate that differential rate of development of various adaptive attributes that occur within the same evolutionary lineage. यानी एक ही एवोल्यूशनरी लाइनेज के अंदर जो डेवलपमेंट ऑफ वेरियस अडेप्टिव एट्रीब्यूट्स या करेक्टर्स हैं, वो उनका रेट क्या है, डिफरेंशियल है. फॉर एग्जांपल, अ पर्टिकुलर टैक्सोन माइट शो ग्रेटली डिफरेंट रेट ऑफ चेंज विद रिस्पेक्ट टू द हेड बॉडी एंड लिम्स. अगर एवोल्यूशन अगर हेड में हो रही हो, तो डजेंट मीन कि उसके साथ उसकी बॉडी और लिम्स में भी उतनी ही हो रही होगी, ठीक है. तो एवोल्यूशन फ्रॉम अ बेसल earlier form to a derived later form take place in stages. कुछ कुछ body parts में
एवोल्यूशन बहुत पहले हो जाएगी, ठीक है, और कुछ बॉडी पार्ट्स में एवोल्यूशन बहुत बाद में कहीं जाके होगी, ठीक है। तो जो जिनमें अर्लियर हो जाएगी उनको हम बेसल फॉर्म्स कहेंगे, और जो जिनमें लेटर जाके कहीं आगे जाके होगी उनको हम ड्राइव्ड फॉर्म्स कहेंगे। बेसिकली मोज़ेक एवोल्यूशन इज आल्सो नोन एज अ मॉड्यूलर एवोल्यूशन, के जो ग्रुप्स ऑफ करेक्टर्स हैं उनमें डिफरेंटली जो है वो चेंज हो रही है, ठीक है। तो दिस बेसिकली मॉड्यूलस चेंज है, यानी चेंज इन करेक्टर्स जो है दैट इज़ सेमी इंडिपेंडेंटली ऑफ ईच अदर, यानी टोटली डिपेंड नहीं करते कि एक में अगर एक करेक्टर में चेंज आएगा तो इट इज़ नेसेसरी दैट इन अदर करेक्टर उसमें भी चेंज आए। इट इज़ सेमी इंडिपेंडेंटली ईच अदर, एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते। तो मतलब दे चेंज एट द डिफरेंट टाइम्स। अगर एक फॉर्म एक बॉडी पार्ट अगर आज के दौर में चेंज हो रहा है तो इट टेक्स माइट बी 100 ईयर इन टू इवॉल्व फॉर द नेक्स्ट बॉडी पार्ट, यानी उसके अगले बॉडी पार्ट को चेंज होने में काफ़ी टाइम लगता है, ठीक है। तो सो दूसरे के लफ्ज़ों में ये जो डिफरेंट करेक्टर्स हैं या डिफरेंट स्ट्रक्चर्स हैं इन अ स्पीशी दे चेंज एट डिफरेंट टाइम्स। तो यानी ये रेट बेसिकली किसको रिप्रेजेंट कर रहा है कि हमें जब कह रही हूँ कि डिफरेंट रेट ऑफ एवोल्यूशन इट मीन्स कि चेंज एट डिफरेंट टाइम्स। सो प्रोड्यूसिंग अ मोज़ेक ऑफ प्रिमिटिव एंड ड्राइव ट्रेट। तो जो हमारे पास प्रोडक्ट आता है इस डिफरेंट टाइम्स के चेंज होने की वजह से, तो एक मोज़ेक सा पिक्चर आता है जिसमें कुछ प्रिमिटिव ट्रेट्स होते हैं जो कि बहुत अर्लियर उनमें एवोल्यूशन हुई थी, और कुछ ड्राइव ट्रेट्स होते हैं जिनमें बहुत अभी बहुत बाद में जो है ना उनमें चेंज अपीयर हुई है, ठीक है। तो सेम टाइम जो है सेम रेट के साथ सेम टाइम में तमाम बॉडी पार्ट्स चेंज नहीं होते। सो रेट ऑफ एवोल्यूशन कैन वेरी बोथ इन पॉपुलेशन एंड इन मॉलिक्यूल्स एंड स्ट्रक्चर। जब हम किसी चेंज पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं तो इट मींस बिहाइंड द सीन इज द चेंज इन मॉलिक्यूल्स एंड स्ट्रक्चर। व्हाट इज अ मॉलिक्यूल, वी हैव लर्न अबाउट इन अ प्रीवियस लेक्चर दैट आर इंस्ट्रक्शनल मटेरियल इज द डीएनए, बट वी हैव बेसिकली इसकी इंस्ट्रक्शन हमारी किसके पास है, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड में है, एंड दैट इज द इंस्ट्रक्शन दैट हैव द इंस्ट्रक्शन टू फॉर्म द प्रोटीन। सो प्रोटीन का स्ट्रक्चर डीएनए के मॉलिक्यूल में चेंज हो सकती है और प्रोटीन में चेंज हो सकती है, दैट्स लीड टू द चेंज इन द पॉपुलेशन, ठीक है। तो भले वो पॉपुलेशन लेवल पे चेंज हो एवोल्यूशन हो या वो मॉलिक्यूल या स्ट्रक्चर लेवल पे एवोल्यूशन हो, अगेन उनका जो रेट है या उनका जो टाइम है एवोल्यूशन होने का इनमें वो क्या है, डिफरेंट करता है, वेरी करता है एक दूसरे से। सो अ स्पीशी इज अ मोज़ेक ऑफ डिफरेंट मॉलिक्यूल्स एंड स्ट्रक्चर्स दैट इवॉल्व एट डिफरेंट रेट्स, ठीक है। सम ऑफ आर प्रोटीन्स आर वेरी कंजर्वेटिव कंजर्व्ड हैं, उनमें चेंज नहीं आया, जैसे वी हैव लर्न अबाउट द साइटोक्रोम सी प्रोटीन इन आर प्रीवियस लेक्चर दैट इट इज़ कंजर्व्ड, मिलियन ऑफ ईयर्स गुजर चुके हैं उसमें मजीद कोई चेंज नहीं आया, लेकिन कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं दे आर रैपिडली इवॉल्विंग, बहुत तेज़ी से उनमें चेंज आ रहा है, ठीक है। हमने उसमें भी बात की थी कि तमाम प्रोटीन्स ऐसे नहीं हैं कि वो इतनी एवोल्यूशनरी कंजर्व हो हैं। तो सो सम मॉलिक्यूल्स और द स्ट्रक्चर आर कंजर्व्ड इन एवोल्यूशन और अदर चेंज मोर रैपिडली। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस के टाइम ऑफ एवोल्यूशन, ठीक है, दैट्स मैटर। और ज़रूरी नहीं है कि एक स्पीशी और एक ऑर्गेनिज्म में तमाम के तमाम स्ट्रक्चर्स तमाम के तमाम ट्रेट्स एक ही रेट के साथ इवॉल्व हो रही हों, एक ही टाइम में इवॉल्व हो रही हों। तो मोज़ेक एवोल्यूशन हमें क्या चीज़ बताती है कि दे वेरी, ठीक है, वो जो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स और स्ट्रक्चर्स जितने भी हैं दे उनका जो एवोल्यूशन है वो क्या है, एट डिफरेंट रेट है, दे एवॉल्व एट द डिफरेंट रेट। टू मेक इट मोर क्लियर लेट्स टेक सम एग्जांपल्स। द बेसिक डिज़ाइन ऑफ बर्ड्स प्रोवाइड अ सिंपल एग्जांपल। अगर हम बर्ड्स को देखें, ऑल बर्ड्स आर रिकोगनाइज एज बर्ड। हम उनको बर्ड्स क्यों कहते हैं, हम उनको बर्ड्स क्यों रिकोगनाइज करते हैं, बिकॉज दे हैव सम हाईली कंजर्व स्ट्रक्चर्स। किसी भी ऑर्गेनिज्म पे अगर फीडर्स आपको नज़र आएंगे, उसकी बिल्स नज़र आएंगी, और तो यू कैन से डैट इट्स अ बर्ड, ठीक है। तो ये उसकी कुछ देयर आर सम वेरी कंजर्व स्ट्रक्चर जिनकी बेस पे हम कह सकते हैं दीज आर बर्ड।
ऑस्ट्रिच में भी बर्ड एंड फेदर्स और बीक है, और हमिंग बर्ड्स जो बहुत छोटे साइज़ का होता है उसमें भी ये दोनों चीज़ें, दोनों की ह्यूज साइज़ में डिफरेंस है, लेकिन बेसिक जो उनका है स्ट्रक्चर्स जो हैं वो क्या है, बेसिक डिज़ाइन उनका जो है वो क्या है, सेम है. पर्टिकुलर पार्ट ऑफ बर्ड्स हाउएवर आर लेस कंजर्वेटिव एंड हैव अ हायर रेट ऑफ चेंज. ठीक है, मतलब मैंने आपको बताया कि विंग्स सॉरी ये फेदर्स और बिल्स का होना ये कंजर्व्ड स्ट्रक्चर है, ये बहुत पहले से आते हैं तमाम बर्ड्स में, ये आपको स्ट्रक्चर मिलेंगे. लेकिन सम ऑफ द अदर पार्ट्स जो हैं उनमें चेंज आया है, और उनमें चेंज हाई, लेट्स सपोज विंग्स, विंग्स आर दे ऑल हैव द विंग्स बट देयर फंक्शन इज डिफरेंट इन द डिफरेंट बर्ड्स. लाइक सम बर्ड्स आर बर्ड्स यूज द विंग्स फॉर होवरिंग, सम बर्ड्स फॉर सोरिंग. होवरिंग मीन के वो एयर में एक ही वक्त एक कुछ देर के लिए बिल्कुल स्टिल हो सकते हैं, उनके उनकी विंग्स में ये एबिलिटी होती है. फिर बहुत ज़्यादा ऊंचा एयर में जाने के लिए भी एबिलिटी है, सोरिंग जिसको कहते हैं. देन सम बर्ड्स आल्सो हैव द एबिलिटी टू स्विम विद द हेल्प ऑफ दिस विंग. सो दे आल हैव विंग्स बट द फंक्शन ऑफ दिस विंग इज हैव अ हायर रेट ऑफ चेंज. ठीक है, सिमिलरली लेग्स, लेग्स इज आल्सो अ गुड एग्जाम्पल. लेग इज अ पार्ट ऑफ बॉडी डेट इज लेस कंजर्वेटिव. ठीक है, इसमें भी बहुत मॉडिफिकेशंस आई हैं, बहुत मॉडिफाइड हुआ है. लाइक इन सम बर्ड्स लेग्स आर यूज फॉर वेडिंग पर्पज, वॉक थ्रू द वाटर, एंड सम इन सम इट इज यूज फॉर द स्विमिंग, लाइक इन इन डक्स वगैरह वी हैव लर्न अबाउट. देन पर्चिंग इज आल्सो मतलब एक जगह पे, किसी जगह पे हाई खड़े होने के लिए भी लेग्स को यूज़ किया जाता है. तो ये जो विंग्स हैं और ये जो लेग्स हैं दे आर हायर, दे हैव द हायर रेट ऑफ चेंजिंग एज कम्पेयर टू द टू हैव अ फीदर्स और बिल्स इन द बर्ड्स. आई होप दिस एग्जाम्पल हेल्प्स यू टू सिंप्लीफाई द कॉन्सेप्ट ऑफ मोज़ेक एवोल्यूशन. सो बर्ड्स जो हैं दे दैट इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ सम ऑफ द प्रिमिटिव करैक्टर्स लाइक हैविंग द फेदर्स एंड बिल्स एंड अ मिक्सचर ऑफ सम ड्राइव ट्रेड्स लाइक मॉडिफाइड विंग्स एंड लेग्स दे हैव. देन अगेन इज एग्जाम्पल ऑफ बर्ड. In the evolution of birds from dinosaurs, you know that dinosaurs are the reptiles, and after that from dinosaurs jo hai wo birds ki lineage diverge hui. So the origin of feathers occurred long before the specialized bone and powerful flight muscles developed. The jo first jo bird species thi after the dinosaur lineage, they have the basic प्रिमिटिव करैक्टर्स दैट आर द फीदर्स, बट जो उनकी पावरफुल फ्लाइट मसल्स थे या उनकी वो जो स्पेशलाइज बोन है कील जिसको कहते हैं, दैट अकर्ड लॉन्ग बिफोर. ठीक है, सॉरी बहुत बाद में हुई, विंग्स के डिवेल्प होने के बहुत बाद ये करैक्टर्स एवॉल्व हुए, उनमें एवोल्यूशन आई. तो यू कैन अंडरस्टैंड दैट कि कुछ करैक्टर्स जो हैं वो कंजर्व्ड रहते हैं. ठीक है, उन्हें बहुत अर्ली एवोल्यूशन आ जाता है, शुरू में आ जाता है, बाद में फिर वो कंजर्व हो जाता है, फिर उनमें एवोल्यूशन स्टॉप हो जाता है. और फिर कुछ और करैक्टर्स जो हैं उसी बॉडी फॉर्म में बर्ड्स ही हैं, लेकिन उनमें कुछ करैक्टर्स बड़े कंजर्वेटिव थे, वो इनिशियली अपीयर हुए, उसके बाद उनमें एवोल्यूशन स्टॉप हो गया, और बाकियों में कुछ पार्ट्स में एवोल्यूशन चलता रहा, वो चेंज उनमें हायर रेट ऑफ चेंज अपीयर होता गया. देन ह्यूमन एवोल्यूशन में ये जो बायपेडलिज्म है, दो टांगों पे खड़े होके चलना, हैव द एबिलिटी टू मूव ऑन द टू लिम्स एंड दे यूज देयर रियर लिम्स टू फॉर द वॉकिंग ऑन द ग्राउंड. दिस बेसिकली मूवमेंट जो है वो किस में अपीयर हुई थी, दैट इज अपीयर इन अ ऑस्ट्रेलोपैथिसियन जो था जेनरा, उसमें अपियर हुआ था. बेसिकली ये जेनरा पैलोसीन और पैलिस्टोसीन एरा में अपियर हुए थे, और दे हैव बेसिकली दो तीन दो ग्रुप्स से वो
मिलते जुलते थे, कुछ उसमें होमो से भी मिलते थे, जीनस यानी होमोसेपियन ह्यूमन से भी मिलते थे, कुछ एपिस से भी मिलते थे. लाइक देवर बाईपेडल, ठीक है, एक तो उनमें ये करेक्टर था. देन उनकी जो अरेंजमेंट ऑफ टीथ थी दैट इज़ सिमिलर टू द ह्यूमन्स, बट और इसी तरह दे डोंट हैव द लार्ज केनाइन टीथ, दैट इज़ द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ एपिस, बट दे हैव अ नॉट मच लार्जर ब्रेन लाइक एपिस. यानी ब्रेन उनका एपिस की तरह का था, बट जो टीथ की अरेंजमेंट थी और बाईपेडलिज्म थी वो उनकी ह्यूमन्स की तरह की थी. ठीक है, सो उनमें जो ये जो इट्स मॉडिफिकेशन ऑफ पेल्विक गर्डल थी दैट टुक प्लेस लॉन्ग बिफोर देर वॉज एनी सिग्निफिकेंट चेंज इन द स्कल और द ब्रेन साइज. कि उनमें जो पेल्विक गर्डल का जो मॉडिफिकेशन थी बाईपेडलिज्म के लिए ज़रूरी था ना, कि टू लिम्स पे जब वो चलेंगे तो उनमें इस हमें पेल्विक एरिया की मॉडिफिकेशन ज़रूरी थी, तो दैट्स अकर लॉन्ग बिफोर द चेंज इन द स्कल. स्कल जो है वो बहुत बाद में जाके ह्यूमन में उसका साइज इनलार्ज हुआ और उसमें बहुत सारी चीज़ें जो है ना उसकी चेंजेस आईं. तो दिस इज़ आल्सो अ एग्जांपल ऑफ मोज़ेक एवोल्यूशन के कुछ करेक्टर्स जो हैं वो बहुत पहले अपीयर हो जाते हैं, यानी पेल्विक गर्डल का चेंज हो जाना और फिर स्कल का बहुत बाद में अपीयर होना. तो दिस इज़ अ एवोल्यूशन इन अ स्पीशी दैट के कुछ पार्ट और कुछ उसके स्ट्रक्चर्स जो हैं वो टाइम के हिसाब से चेंज होते हैं, कुछ पहले अपीयर हो जाते हैं, इवॉल्व हो जाते हैं, कुछ बाद में इवॉल्व होते हैं. ठीक है, तो डिफरेंट रेट ऑफ एवोल्यूशन या आप कह लें डिफरेंट टाइम्स जो उनका दे चेंज एट डिफरेंट टाइम्स. ठीक है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा. दे बेसिकली दे चेंज एट द डिफरेंट टाइम. आई होप कि दीज एग्जाम्पल्स हेल्प यू टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ मोज़ेक एवोल्यूशन. आई होप कि दिस चैप्टर विल helps you a lot to make the concepts of evolution and how the evolution change the gene frequency and how the what are the mechanism and ye sari cheeze jo hai na this chapter helps you to understand. And this was the last lecture of this chapter, and I just say wish you best of luck for your future and for your papers. Thank you so much.